अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू रियल रिएक्शन। तो गाइस, आज हमारे पास एक गज़ल आई है और ये गज़ल सुन के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। चौबीसियर गुरीला, ठीक है, लेट्स सी देन टॉक अबाउट इट दिस पॉइंट। আমরা সমাজ রেপার কলম হাতে যোদ্ধা, কোটার লেগা কেমনে করো ছাত্র সমাজ হত্যা। আমরা যখন রাজাকার তাইলে কতই রাজাকার, সমাজ বইতে কি পড়াইলি এখন দেহি খটকা। মেধা ছাড়ে দেশ গণ্ড মূর্খ পালে সরকার, এমন গণতন্ত্রের লেগেই রাজাকার ওই দরকার। হলতে এব মেধার ধ্বনি আহে বইনের চিৎকার, চব্বিশে বুদ্ধিজীবী মারলে কতই লস্কার। রাজনীতি কর ভালো নীতি ছাড়া রাজ না, জ্ঞান অর্জন করব ছাত্র পিকেটিং এর কাজ না। গুলি করস্কারে তোরা চোখ খুলা চাস না, অধিকারের লেগা কত লবি তোরা লাল রক্তের খাজনা। গুলি মারলে মাথায় মার, বুকে বঙ্গবন্ধু, এক বেঞ্চে বহা বন্ধু কেমনে চালায় বন্দুক। সাংবাদিক সব ব্যস্ত কারণ বাম্পার ফলন টিভিতে, সাবধান পতন হইব হিস্ট্রি গেলে রিপিটে। দেশটা কারো বাপের না যে হাত জাগাইলেই মামলা দিব, বন্ডে পিডায় পদের লইগা টোকাই ভাইয়ে কামলা দিব। খবর বানায় কারা যারাই ওরাই আপার পাচাডা, সাক্ষী দিব রাবার বুলেট চোদ্দ শিখের খাঁচাডা। ইতিহাস সাক্ষী দিব ন্যায়ের পথে খাড়াই থেকে, ইতিহাস সাক্ষী দিব গরম রক্ত পারাই থেকে, ইতিহাস সাক্ষী দিব আপন জনরে হারাই থেকে, ইতিহাস সাক্ষী দিব কলম হাতে খাড়াই থেকে। কলম আমার ঠিক থাকে না অন্যায়ের সম্মুখে, ন্যায় করে না মাথা নিচু অন্যায়ের বিরুদ্ধে। কত নিচে নামার পরে নিজের এই রাজাকার কই, ভাই দিয়ে আমার রক্ত দিল কয়েডি সমাধান কই। দেওয়ালে পিঠ ঠেকে গেলে বাসের মাথায় পতাকা লই, রাস্তার গান রাস্তায় গাই স্বাধীন বাংলায় মুক্তি ডাকই। মারে আমরা হারি জিতি দাবা রাখতে পারবো না কেউ, পনেরো জুলাই দেখলে দেশে তিরিশ লক্ষ মর্ত না কেউ। ভাইয়ের রক্তে রাস্তা ভাসে মূর্খ নেতা দেখা হাসে, থামাবি কেমনে কো পারি দিবি কয়ডা লাশে। আমার বোনের মুখে কেন নাড়তো না দা চিৎকার, চাইলো সবাই অধিকার হইলো সবাই রাজাকার। বন্দুকের নল দেখলে বুক পাত্তা দেই, নজর নজরে লাগাইয়া অধিকার ছিনাই নেই। প্রতিবাদের ভাষা সিনা উচা বুক ফুলাই কই, আমার স্বাধীন দেশে আমার স্বাধীনতা গেল কই। ক্ষমতা লোভে তগ মনুষ্যত্ব মাটির নিচে, জনতার ভাড়া নিতে শেষ ঠিকানা কবরেতে। বুঝার রাগ বুইনার রাগ আর ইশারায় চলে সবই, কেডা চালাই দাবার গুটি কেডা হয় খেলার বলি। জবাব চাই আমার ভাই বললো কেন ক, জবাব চাই আমার রক্ত ধরলো কেন ক, জবাব চাই কলম হাতে অস্ত্র কেন ক, জবাব চাই আমার জবাব নাই কেন ক। আমি কে তুমি কে, জনগণের লাশ পরে ইউনিফর্ম চললে তোর বিবেকের প্রশ্ন
কর বিবেক যদি না থাকে আই বুক বরাবর গুলি কর টোকাই পয়দা লইছে ওগো বাপ পরে নাই হেলমেট ছাত্র গরে রক্ষা করার দিস্তা মিথ্যা স্টেটমেন্ট এই দেশে এখন আর দাম নাই গা জীবনের জবাব দিবি কেমনে তোরা তালা দিস জবানে জবাব দে দিবি না দিবি গেলে কবরে রাইতের পরে দিনের আলো পর্ব পুরা শহরে বন্দুকের নলে শিকার সূর্য সেন হলে কান্দে বই না আমার রোকেয়া ভুক্তার না ডরে মরে রাস্তায় রাবার বুলেট সিধা সিনা পেছায় পুতুল নাচে হেলমেট পিন্দা খবর লাগে গেড়া নাচায় গেড়া বাঁচায় আবু সাইদ গুল্লি লইলে খাঁচায় কেন সাব্বির হোসেন মরবো রোডে বাড়ি খেয়া মাথায় ভাই শেখ মুজিবের রাত তোর সব গেল কই চব্বিশে আইসা ভাঙ্গাল স্বাধীনতা পাইল কই বন কর সব দিশা কিচ্ছা আজ তো অব্দি খবর তোর বাইচা থাকা মুশকিল এনে যে যার মতো খবর কর রিজাব লাগা বাজার তোর ये था आज का सॉन्ग जो बहुत ही एनर्जेटिक था आमी के तुमी के रजाकार अच्छा ये रजाकार तो वो थे ना जब इनके पार्टीशन का हुई थी तो पाकिस्तान से जो मूव करके गए थे माइग्रेट करके जो बांग्लादेश चले गए थे और फ्रीडम फाइटर वो थे जिन्होंने बांग्लादेश को आज़ादी दिलवाई थी और ये है कि शेख हसीना के एक बयान पे आया था उसने कहा था कि फ्रीडम फाइटर को जॉब नहीं मिलेगी तो क्या रजाकार को जॉब मिलेगी जिसकी वजह से ज़्यादा बांग्लादेश में जो स्टूडेंट्स थे ना वो गुस्सा हो गए थे अच्छा यार ये गाना ना ये सॉन्ग मैं बताता हूँ ये सॉन्ग इसलिए बनाया गया है कि उन्होंने कहा है कि यार रजाकार आमी के तुमी के रजाकार के आप लोग और हम लोग जो लड़े हैं लाइक रजाकार फ्रीडम फाइटर जो आपस में लड़ रहे हैं ठीक है हम एक ही हैं हम एक ही हैं ठीक है तो हम लड़ क्यों रहे हैं ठीक है ये बड़ी ये था कि यार सॉन्ग के बोल जो थे ना वो सुन के वाकई अंदर ना अच्छे जैसे जोश आ रहा था बिल्कुल खड़े हो रहे थे दूसरी तरफ देखा जाए जो कल हमने वीडियो देखी थी हम उस पर पूछ रहे थे कि ये क्यों आर्मी के ऊपर अटैक कर रहे हैं लेकिन वो ये था कि कमेंट थे कि जो शेख हसीना की सपोर्ट में थे जो उनके सपोर्टर थे इस वजह से वो आर्मी पे अटैक कर रहे थे हमारे भी इस चीज़ में नहीं था कि क्यों क्योंकि आर्मी जो बांग्लादेश थे वो जो कि बांग्लादेश को सपोर्ट कर रहे थे आर्मी जो थी वो बांग्लादेश को सपोर्ट कर रही थी और इसी वजह से हम ज़रा परेशान थे कि आर्मी के ऊपर क्यों अटैक किया जा रहा है मतलब देखा जाए तो हम तो दुआगो हैं कि बांग्लादेश के हालात जल्द से जल्द ठीक हो जाए और बांग्लादेश जैसे पहले तरक्की कर रहा था वैसे पहले तो ये था कि आर्मी ने अटैक किया था आर्मी ने नहीं किया था पुलिस ने किया था आर्मी ने ही आके ये सारा कुछ ठीक किया नहीं तो पता नहीं बांग्लादेश इसलिए वीडियो में देखा था कि जहाँ से देखा अच्छा वो आर्मी को ना जब मिठाई अपना शेख सिन्हा वाजिद का उन्होंने दे लिया ना अपना इस्तीफा दे के भाग गई है उसके बाद उन्होंने वो मिठाई के डब्बे पकड़े और वो आर्मी वालों के मुंह में ला रहे और आर्मी वाले उनके साथ इजीली फ्रीडम अच्छे लेकिन ये कि आर्मी को वो सलूट कर रहे हैं बंदे हां उसी दिन आर्मी ने कॉल करके उनको कहा था कि हमें 45 मिनट में तुम्हारा इस्तीफा चाहिए हां आर्मी नहीं आर्मी ने तो गोलियां वगैरह चलाई थी पुलिस ने तो फिर बाद ये भी बयान सुना था कि लोगों ने कहा है कि जहाँ भी पुलिस है वहाँ से वहाँ उस पुलिस को हटा दिया जाए और हमें वो बंदा जो है जिन्होंने मतलब के सामने टारगेट किलिंग किया उन लोगों को टर्मिनेट किया जाए उन लोगों को नौकरी से निकाला जाए मतलब बहुत ज्यादा ये मामला जो है वो इस तरह बट यार ये अपना पुलिस डिपार्टमेंट को भी सोचना चाहिए था कि यार हमने अपनी वहां पे गोलियां चलानी है यार ऑर्डर भी आए तो बट ये था कि यार चलो बंदा वायलेशन ना होने देते ठीक है उसको कंट्रोल करते बट ये सीधा यार अपना फायर ये देखे कि एक बंदों के हाथ में कुछ भी नहीं और आप दी तो फिर तो पुलिस ने पता नहीं कितनी लाशें शूट का तो फिर इसका मतलब है कि अवाम और पुलिस आमने सामने होती और नुकसान सारा बांग्लादेश का बिल्कुल अवाम को गोली लगती फिर भी बांग्लादेश का नुकसान पुलिस को नुकसान होता फिर भी गवर्नमेंट का नुकसान इतना नुकसान हो गया ना बांग्लादेश का बांग्लादेश बहुत पीछे चला गया बट ये है कि हम दुआगो हैं कि जल्द से जल्द बांग्लादेश अपने क्योंकि जब हम देख लेते हैं ना बांग्लादेश की वीडियोज़ वगैरह देखते थे और इनके प्रोजेक्ट देखते थे ठीक है और हमें वाकई खुशी होती थी कि यार इन द शॉर्ट टाइम में बांग्लादेश ने अपने आप को कितना स्टेबल कर लिया है
बट अब यार दिल खून के आंसर होता है कि ये हम एक ही हैं, हमारे ही भाई हैं, हमारी बिल्कुल हमारे ही भाई हैं, ठीक है। बट ये है कि अब वहाँ पे हालात जो जैसे कि है ना, ठीक है, ये चीज़ जो है ना अब नहीं बर्दाश्त हो रही है। बट दुआ गो है कि जल्दी से जल्दी बांग्लादेश के हालात बेहतर हो, ठीक है जी। गाइस, आप इस सॉन्ग के बारे में, इस गज़ल के बारे में क्या कहते हैं, कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर लाजमी करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।